Hello students of 8th class. Today we will read the poem and this is page number 74, last lesson of the afternoon. Student, this poem has been written by David Herbert Lawrence in 1885 to 1930. That was the period of this poet, and he was a painter, poet and author. Before this, he was a teacher. He was bored and don't want to adopt that profession. You know that teaching is a profession that needs dedication, commitment and motivation. But writer is pessimist and explain the two entities regarding students and teacher. And Lawrence became disillusioned with the work. And he was very upset because of his work. In England at this time, the government had made the education compulsory and many people had no desire to learn, but were they still forced to attend the school. So that's why he adopted this behavior. He was trying to teach them and he considered it that the time is wasting now. So he abandoned the teaching and became a full-time author. The same feeling has been presented or has been written in this poem, Last Lesson of the Afternoon. He expressed the same feelings in this poem that he is getting bored because of this profession and students are not availing a good time. So that's why let's start the poem. Words to know, a bias, a chap or gorge, so deep that its extent is not visible. That is, you can, in other words, you can also say destructions, brunt, the main force of something, especially a blow or a check. Dross, waste or impure, indifference, unconcern. It's all my aunt. An expression of indifference or disbelief, it's all the same to me, it means. And leash, the chain, a strap and a rope used to control the animal, it's attached to the escape, a dog or hound. And quarry, somebody or something that's chased or hunted by another. Slovenly, untidy, marked by negligence. Three score, 60, a score is 20. And toll, a fixed charge or tax payable to pass or barrier. So let's start. In the first video, I will do the first two stanzas and then other two stanzas. When will the bell ring and end this weirdness? How long have they tugged the leash and strained apart? My pack of unruly hunts and I cannot start them again on a query of knowledge. They hate to hunt. I can't hold them and urge them no more. Now, explanation. When will the bell ring and end this weirdness? इसमें पोएम में वो बता रहा है राइटर कि कब बेल होगी, कब घंटी बजेगी कि ये वीरनेस, ये टायर्डनेस, ये फटीक जो है वो पढ़ाने की या पढ़ने की ये ख़त्म होगी. एंड व्हेन विल दिस एंड, हाउ लॉन्ग हैव दे टक द लीश, कब तक जो है वो इसको खींचते जाएंगे, इसको चेन को या इस को बार बार रिपीट करेंगे या इसी को दोहराते रहेंगे. एंड स्ट्रेन अपार्ट, जो फोर्सफुली जो है इसको रिपीट कर रहे हैं, तो अब इसको इस टायर्डनेस को, स्ट्रेन अपार्ट का मतलब है कि इस टायर्डनेस को कब जो है वो ख़त्म किया जाएगा. माई पैक ऑफ अनरूली हुंड्स, तो यहाँ पर स्टूडेंट्स ये जो हुंड्स है इनको स्टूडेंट्स से तशबीह दे रहा है.
कि ये जो उनसे इसकी तरह मुझे यूं लगता है कि मैं उनको पढ़ा रहा हूँ या अनरूली बेकाबू हैं, बेतरतीब हैं और उनको काबू में कर रहा हूँ। जिस तरह से हुंड्स को चेन बांध दी जाती है या उनको ऑर्डर किया जाता है तो, और क्योंकि वो अपनी मर्जी से इधर उधर नहीं जा सकते, तो इसी तरह से वो भी बयान करता है कि इनको जो है स्टूडेंट्स को दे आर लाइक हुंड्स एंड अनरूली हुंड्स, आई कांट स्टार्ट तो देम अगेन ऑन द क्वेरी ऑफ नॉलेज दे हेट हंट। तो अब वो कह रहा है कि दे आर बींग चेज्ड, उनको चेज किया जा रहा है और ये नॉलेज जो है उनके ऊपर एक बर्डन है, और इसी तरह से दे आर हंटिंग एंड दे आर द टीचर्स आर द हंटर। सो दैट्स वाई वो कह रहा है कि दिस टाइम मुझे यूं लग रहा है कि टीचर्स दे आर हंटिंग द स्टूडेंट्स एंड टीचर्स आर कंसिडर्ड टू बी द हंटर्स। आई कैन हॉल देम एंड अर्न देम नो मोर, मैं उनको और ज़्यादा खींच नहीं सकता या प्रोलोंग नहीं कर सकता उनके को पढ़ाने के लिए, और ज़्यादा जो है वो फोर्स नहीं कर सकता एंड अर्न देम नो मोर, उनको जोर नहीं दे सकता या उनको एम्फसाइज नहीं कर सकता कि आपको और ज़्यादा पढ़ना चाहिए जबकि वो विलिंग नहीं है। नो लॉन्गर हाउ कैन आई एंजोर द ब्रंट, किस कितनी देर तक मैं बर्दाश्त करूं इस वर्स्ट पार्ट को या ब्रंट या बुरा हिस्सा या ऐसा ऐसा पार्ट जो डिसलाइक किया जाता है उसको मैं कब तक बर्दाश्त करूं। ऑफ द बुक्स दैट लाइज ऑन द डेस्क अ फुल 3 score ऑफ सेवरल इंसल्ट्स ऑफ ब्लॉटेड पेजेस एंड स्क्रॉल, ऐसी किताबें जो कि डेस्क में पड़ी हैं या नोटबुक्स हैं उनकी, एंड दे गॉट द 3 scores इट दे गेट द मार्क्स 60। और अब वो कह रहा है कि ऐसे राइटिंग जिसमें कि उन्होंने ब्लॉटेड वो धब्बे भी हैं और उसके ऊपर दाग भी लगे हुए हैं पेजेस पे, और उन्होंने बहुत स्क्रॉल जल्दी जल्दी में राइटिंग की है, ऑफ स्लोवेनली धब्बे हैं, अनटाइडी वर्क है, एंड दे हैव ऑफर्ड मी, और इसी तरह से वो मुझे ऑफर करते हैं बिकॉज दे आर नॉट इंटरेस्टेड इन द वर्क। आई एम सिक एंड आई वॉन्ट ऑन अर्थ इज द गुड फॉर इट ऑल, वॉट गुड टू मी और टू देम और मी आई कांट सी। तो अब वो बताता है कि मैं नहीं चाहता कि जो कुछ जो हो रहा है ये सब कुछ ठीक हो रहा है ऑन द अर्थ, तो क्या होना चाहिए, वो होना चाहिए जो मेरे लिए या उनके लिए अच्छा है या पसंदीदा है। आई कैन नॉट सी कि मैं इस तरह से नहीं कर सकता, आई कैन नॉट सी और मैं इसको दोबारा रिपीट नहीं कर सकता। दैट्स ऑल, लेट्स स्टार्ट द नेक्स्ट स्टैंजा फॉर द नेक्स्ट वीडियो।